हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अपने दांतों को सोते समय या जागते हुए किटकिटाते हो और सोचते हो कि ये हमारे पेट में कीड़े हो सकते हैं? नहीं, इस प्रॉब्लम को मेडिकल टर्म्स में ब्रुक्सिज्म बोलते हैं। मैं आज अक्षय जैन आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर इस चीज़ की रेमेडी बताऊंगा और बताऊंगा इस प्रॉब्लम को दांत किटकिटाने को जड़ से कैसे ख़त्म किया जाए। अब जानते हैं दोस्तों इस प्रॉब्लम की आयुर्वेदिक रेमेडीज। आपने दो आयुर्वेदिक मेडिसिन लेके आनी है, एक तो जटामांसी पाउडर, एक ब्रह्मी टैबलेट। ब्रह्मी टैबलेट आपने आफ्टर ब्रेकफास्ट एक गोली लेनी है और सोने से पहले रात को एक गोली लेनी है। और जटामांसी पाउडर आपने डिनर के बाद आधा चम्मच शहद में मिलाकर फिर लेना है। और दोस्तों रात को सोने से पहले आपने सेल्फ मसाज करनी है, अपने जॉ एरिया की, अपने नेक की और अपने शोल्डर्स की, ताकि जो ये एरियाज हैं वो रिलैक्स हो सकें और आपको नींद अच्छी आए। अगर दोस्तों आपको इस प्रॉब्लम के रिगार्डिंग कोई भी और कंफ्यूजन है तो आप मेरी टीम से सीधा कांटेक्ट भी कर सकते हैं। मेरी टीम को कांटेक्ट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और मेरी वेबसाइट से भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं और ईमेल के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।